अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू वीडियो। यहाँ पे देखो हम आए हैं खेतों में और यहाँ पे गंदुम की जो है ना कटाई हो रही है। और ये देखो यहाँ पे जो घास थी ना वो बकरियों की वो अब ख़त्म हो चुकी है, थोड़ी सी रह गई है लेकिन कोई किसी काम की नहीं है। और यहाँ पे ये देखो ये गंदुम की कटाई हुई पड़ी है और ऊपर देखो ज़रा बादल कैसे बने हुए हैं। अब ये जो गंदुम का हशर है ये देखो, ऐसे तो ये पाँव के नीचे आके इसके दाने ख़राब भी हो सकते हैं। वो मेरी खाला बैठी है गंदुम की कटाई कर रही है, मैं आपको दिखाऊं। ये देखिए ये बैठी है ना, ये देखिए यहाँ पे हमारे यहाँ ना ख़वातीन हैं, ये काम करती हैं लेकिन हमने कभी नहीं किया। ये हमारे वालिदैन की हम पे शफ़क़त मोहब्बत और की रहमत के साथ साथ वालिदैन की बेपनाह मेहनत का सिला है कि हम इस माहौल में रहते हुए भी कभी हमने ये काम नहीं किए, बल्कि इस माहौल से निकालने के लिए हमें एजुकेशन दिलाई गई, हमें दूसरी साइड पे ले जाया गया। और हाँ तो और हमारे लिए हाँ जी, बात यह है कि भाई हमारे गांव के सभी लोग ये काम करते हैं एक्सेप्ट मी एंड माय सिस्टर। गाँव में जितनी भी फीमेल्स हैं, गर्ल्स हैं, वो कपास की चुनाई करती हैं, गंदम की कटाई करती हैं और दूसरे जो भी ज़मीनी काम है और ये मामलात हैं वो सारे डील करते हैं। मेरे वालिदैन को इतनी हिम्मत दी, तौफीक दी, कम रिस्क में भी उन्हें नवाजा कि वो हमें इस मकाम तक लेके आए कि हम इस काम से थोड़ा आगे। तो नहीं, काम ये नहीं, काम कोई छोटा या बड़ा नहीं होता, मैं ये बात नहीं कह रही, काम कुछ भी नहीं होता। बस ये है कि यहाँ पे धूप में बैठ के करना बहुत मुश्किल हो जाता है, जान निकलने को आ जाती है। कभी मतलब ये नहीं कि बिल्कुल भी नहीं किया, कभी मतलब किसी आंटी के साथ आ गए, किसी कज़न के साथ चले गए कोई काम, ऐसे ही उनके साथ घास वास और ये सारे काम कराए, पता चल जाता है। और ये पीछे के आप हालात देख रहे हैं, ये है हमारा गांव और यहाँ से मेरे वालिदैन ने इतने स्ट्रगल की और हमें उस मकाम तक ले गया जो मोस्टली आप मेरी वीडियोस में देखते रहते हैं, आउटिंग की, मेरी यूनी की और इधर उधर की। तो यहाँ से वहाँ तक का जो ट्रैवल है ये इतना आसान नहीं है जितना कि दिखने में खूबसूरत लगता है। ये बहुत टफ़ है। मेरे वालिदैन की ऐसे ना जिस्म में जितना खून है ना, उन्होंने अपना एक एक कतरा जला के हमें यहाँ से वहाँ तक पहुँचाया। तो अल्लाह ताला सबके वालिदैन को सलामत रखे, अल्लाह ताला मेरी अम्मी जान को भी सलामत रखे और अल्लाह मेरे अब्बू जी की मग़फ़िरत करे। लेट्स चेक आउट माई दबचू। ये देखो ये आ गई और मोहतरमा जिच कर रही है। डेली नाइट टाइम इसका आना जो है ना वो। आप कहाँ गए थे? मुँह से नीचे निकालो, बात सुने आप। अब सब बात कहाँ गई थी? आप कहाँ गई थी? खड़े होके कपड़े तो दिखाओ खाला को, खड़ी हो जाओ। कपड़े अच्छे वाले न्यू वाले कपड़े पहने हुए ना। ये कौन लेके आया कपड़े बीबी के? कौन? मम्मा। वाओ, ये देखें, ये इसकी हरकतें, ये मम्मा लेके आई है। खाला के लिए लेके आए हो? खाला के ले लिए? नहीं, खाना खाना है? हाँ चलो खड़ी हो जाओ, एक बार खड़े होके कपड़े तो दिखाओ। खड़ी हो जाओ, खड़ी हो जाओ, खड़ी हो जाओ। थक गई है? थक गए हो? थक गई हो? थक गए हो? हंसी से छिट करके गई और मुझे भी आ रही है अब नींद। ये देखो मेरी आंखें खुल भी नहीं रही और मैं बंद आंखों से बोलूं तो आपको लगेगा कि एक मुर्दे में जान आ गई। बस नर्वस हो। मतलब कि एक मुर्दा कैसे बोल रहा है, वाला डर ना वैसो। खैर अब आज कुछ भी नहीं करना, बाहर भी नहीं जाना, नाइट ड्यूटीज नथिंग नथिंग एंड नथिंग। अब आराम से सोना है, रिलैक्स होना है, नींद करनी है और फिर कल जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अपना डेली वर्क। मीन्स दैट मॉर्निंग टू नाइट, फुल डे। तो रेडी रहिएगा। खैर
अभी आपने क्या करना है ये भी तो आपको समझाना पड़ता है। आप वैसे तो आपको समझ ही नहीं आती, ਉਹ बल मेरे को सामना पौधे तो रोला यह है कि मैं हूँ बंद करें रिकॉर्डिंग। और तुसा ने क्या करना है कि वीडियो को लाइक करने, शेयर करने और सब्सक्राइब करने। और सब्सक्राइब करने नाल नाल बैल आइकन खड़ा होंगे उसको भी प्रेस करने। उनका फायदा ये होंगे कि वो तो खुद समझ आ वजनी चाहिए। हम हर गल मैं समझावा क्या, मैं इनका में भी मास्टर हाँ कि हाँ मेरे को पता है तो मैं तो बताऊंगी चले फिर। तो अभी आपने करना है ये कि लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, अच्छा सा कमेंट ज़रूर छोड़ना है, ठीक है। फीडबैक ज़रूर दिया करें। और मैं अपनी डेली लाइफ आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों के मसाइल हल करे, तमाम मुसलमानों की जो जो प्रॉब्लम्स हैं दुनिया की और आखिरत की और जो जो भी है ना मतलब, तो अल्लाह ताला सबको रिमूव करे, आसानियाँ पैदा करे, बेहतरी की तरफ ले जाए।